दोस्तों इस पक्षी का 4 पैर है ऐसा आपको लग रहा होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इस पक्षी का पैर 2 ही है। तो फिर आपके मन में एक सवाल आता होगा कि जब इस पक्षी का पैर 2 ही है तो हमको 4 या उससे अधिक क्यों दिखाई दे रहा है। तो जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि इस पक्षी का नाम है अफ्रीकन जकाना और ये अपने छोटे बच्चे यानी चूजों को अपने शरीर के अंदर ऐसे छुपाकर उड़ती है कि चूजे इनके पंख के नीचे छुप जाते हैं जो दिखाई नहीं देते हैं और उनके पैर नीचे रह जाते हैं और इसीलिए इस पक्षी का 4 पैर दिखाई देता है।